आज हम इस ब्लूटूथ स्पीकर को रिपेयर करना सीखेंगे। देखिए ये ब्लूटूथ स्पीकर है, इसके अंदर का ये ब्लूटूथ है, इस साइड में स्पीकर रहता है ये। आज हम इसको थोड़ा अलग तरह से रिपेयर करना सीखेंगे। देखिए ये ब्लूटूथ पैनल है इसका, इसमें प्रॉब्लम ये है इसकी ये साउंड आईसी ही ख़राब हो गई। बाकी का सर्किट पूरा ओके है। ये ब्लूटूथ मेन आईसी है, इसमें से ब्लूटूथ भी कनेक्ट हो रहा है और सब प्रॉपर काम कर रहा है। सिर्फ इसमें प्रॉब्लम ये है इधर से साउंड ही आउटपुट नहीं कर रहा है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, देखिए डीटीएच में रहता है ये साउंड आईसी, जो ये ऐसा डीटीएच आता है 3 डिश, इसमें ये साउंड आईसी रहता है। आपको दिखा रहा हूँ, देखिए ये ऐसा वाला डीटीएच रहता है, इसके अंदर ये साउंड आईसी रहता है। आपको क्या करना है, किसी किसी डीटीएच में 12 वोल्ट पे चलने वाली साउंड आईसी रहती है और ये 5 वोल्ट पे चलने वाली साउंड आईसी है। तो हम क्या करेंगे, ये आईसी ख़राब है इसकी, तो इसकी जगह हम इसका पूरा कनेक्शन करेंगे। इसका कनेक्शन करने के लिए सिर्फ आपको इसमें चार से 5 वायर निकालने हैं। एक वायर इधर कनेक्शन देना है, 2 वायर सप्लाई में और 2 वायर स्पीकर में। बस इतना करना है आपको। मैं इसकी पूरी प्रोसेस आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले आप ये समझ लीजिए, अगर आप गूगल पे जाके इस आईसी का नंबर डालेंगे और पिन आउट लिखेंगे तो आपको इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, कौन सा पॉइंट कहाँ लगेगा। लेकिन थोड़ा सा मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए दो जो बड़े वाले कैपेसिटर है 16 वोल्ट के, ये इसके ऊपर आपके 2 स्पीकर चलेंगे। देखिए ये एक पॉइंट स्पीकर का है और ये पॉइंट एक स्पीकर का है, और बीच में से आपको एक ग्राउंड दे देना है दोनों स्पीकर के लिए। इधर से ग्राउंड और इधर से आपको सप्लाई देने के लिए ग्राउंड। ये हो गए आपके 2 मेन सप्लाई के वायर, और इधर से एक ग्राउंड लेके इधर से एक स्पीकर जॉइन कर देंगे। बहुत ही आसान तरीका है ये। ये देखिए इसका साउंड इनपुट का है, इधर से साउंड आएगा और इधर से बाहर निकलेगा। तो सबसे पहले आपको इन दोनों का सप्लाई हम एक ही कर देंगे। इन दोनों का आप इसको 5 वोल्ट के चार्जर पे भी चला सकते हो, और अगर बैटरी पे बनाना चाहते हैं तो आप बैटरी पे भी इसको बना सकते हैं चार्जिंग पे। फिलहाल मैं आपको इसको चार्जिंग पे बना के दिखाता हूँ। देखिए अगर आपके पास बैटरी नहीं है, आप सिर्फ चार्जर से चलाना चाहते हैं, सबसे पहले आपको क्या करना होगा। सबसे पहले मैं आपको एक बार इसके कनेक्शन करके दिखाता हूँ। देखिए जो बैटरी का ग्राउंड पॉइंट है, बैटरी के ग्राउंड पॉइंट पे इस साउंड आईसी का ग्राउंड पॉइंट लगा देंगे हम। ये हमने लगा दिया। अब बचा ये पॉजिटिव पॉइंट। अब देखिए ये स्विच है ऑन ऑफ का, तो आपको क्या करना है, जब हम ये स्विच ऑन करेंगे, जब ये पूरा सर्किट ऑन होता है उस तरफ आपको इसको लगा देना है। मतलब जैसे ही हम इसको ऑन करेंगे तो इसके साथ ये हमारा आईसी भी ऑन होना चाहिए।
आप पूरा वीडियो देखिए, बहुत ही ज़बरदस्त तरीका है ये। और ऐसा कुछ नहीं है कि आपको ये पैनल ही रिपेयर करना है, ऐसा करके आप ब्लूटूथ का स्पीकर भी बना सकते हैं। देखिए अब हमारा सप्लाई कनेक्शन हो गया। जैसे ही हम ये स्विच ऑन करेंगे, अब इसको सप्लाई मिलने लगेगा और हमारा स्पीकर का भी कनेक्शन हो गया। बचा अब इसमें पावर देना। तो पावर देने के लिए देखिए इस चार्जर का इस्तेमाल करूँगा सबसे पहले। देखिए हमने चार्जर लगा दिया, लेकिन देखिए मैं ऑन कर रहा हूँ, ये ऑन नहीं हो रहा क्योंकि इसको बैटरी का सपोर्ट चाहिए। तो इसका भी एक तरीका है, आपको बताता हूँ इसको बाईपास कैसे करें बिना बैटरी के चलने के लिए। अभी आप देखिए इधर 5 वोल्ट आता है इसका, जिधर इसका 5 वोल्ट आए आपको क्या करना है, उधर इस पॉइंट को आपको सबसे पहले एक जंपर लगा देना है। देखिए चार्जिंग के सॉकेट से इधर 5 वोल्ट आता है, तो इसको जंपर कर देंगे और इसको इस जंपर को आपको ले जाके जिधर अपनी बैटरी कनेक्ट रहती है, देखिए इधर बैटरी कनेक्ट होती है, ये बैटरी का पॉइंट है, तो आपको इसके पॉजिटिव पॉइंट पे इसको लगा देना है। अभी इससे क्या होगा, डायरेक्ट आपका 5 वोल्ट इधर से होके इधर पहुंच जाएगा और ये हमारा ब्लूटूथ सर्किट ऑन हो जाएगा। देखिए अभी मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ। देखिए ये ऑन हो गया। अभी आप अपना एक वायर लगाना बाकी है। आपको इस ब्लूटूथ पैनल में से अभी ऑडियो का आउटपुट लेना है, मतलब इधर से जो साउंड जाएगा वो इसमें जाएगा और इसमें से बाहर निकलेगा स्पीकर के थ्रू। सबसे पहले आपको इसको ऑन कर लेना है और ब्लूटूथ कनेक्ट करके आपको इसमें सॉन्ग प्ले कर देना है और आपको ऐसा टच करके पॉइंट पे देखना है। देखिए इधर भी आवाज़ आ रहा है, तो ऑन ऑफ करके एक बार चेक करेंगे। नहीं, इधर प्रॉपर आवाज़ नहीं मिल रहा है। अभी इधर ऑन ऑफ करके देखेंगे। देखिए मतलब ये हमारा पॉइंट इसका है। मैं पहले शोल्डर कर देता हूँ, बाद में आपको दिखाता हूँ। देखिए इस आईसी के ऊपर एक डॉट है, देखिए ये डॉट है इधर। इस डॉट की जस्ट लाइन में जो लास्ट की पिन है, इसके ऊपर हमने इस पॉइंट को लगा दिया। अभी मैं इसको ऑन करके दिखाता हूँ आपको। Welcome to Music World. देखिए चार्जर पे चल रहा है सिर्फ। Welcome to Music World. Bluetooth mode. देखिए फिर से ऑफ कर दिया, फिर से Welcome to Music World. Bluetooth mode. और इसमें बैटरी अगर आपको लगानी है तो आपको क्या करना है, ये जो मैंने जंपर लगाया हुआ है कनेक्टर के पॉजिटिव पॉइंट से, चार्जिंग के पॉजिटिव पॉइंट से जो मैंने जंपर लगाया हुआ है, आपको इसको ऐसे ही रहने देना है और इसमें एक मोबाइल की बैटरी आप कनेक्ट कर दीजिए। इससे भी आपके गाने चलेगा। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।